आज हमने यूपी और बिहार का एक खास सब्जी बनाई है निमोना। निमोने को हम मटर से बनाते हैं। मटर को हम पीस लेंगे। इसमें हम धनिया, मिर्चा, लहसुन, अदरक ले सकते हैं। अगर जो लहसुन नहीं खाता उसको हटा भी सकता है। और इसको तेल में अच्छे से भूनेंगे जब तक ये भूरा ना हो जाए। और भूरा होने के बाद हम इसमें डालेंगे जीरा, हल्दी, धनिया, मिर्चा। उसके बाद फिर से हम भूनेंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे आलू। आलू डालने के बाद भी भूनेंगे, क्योंकि जब तक इसको अच्छे से हम भूनेंगे नहीं तब तक इसका स्वाद नहीं बढ़ेगा। और उसके बाद से पानी डाल के हम आलू को पका लेंगे। ये तैयार है हमारा निमोना।